आवाज चेक करें तेरे सही हो रहा है लगा था कि स्प्रे मारने के इसको ऑयल दे दें या सिर्फ स्प्रे दे दें वो आपको ठीक है। या ऑयल ले दें या इसको WD-40 स्प्रे अभी चेक करते हैं इसको पूरी मार से। इधर रख के मार, इधर रख के मार, साइलेंट वाने का काका। हाँ और ये देखें आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है इस टाइम इसकी। तो ये कब्जे से खुशक थी। आप पहले ऑयल दें उसके बाद WD-40 का फिर भी ना हो फिर आप उसको खोल के सेट करें और बाद में थोड़ी बहुत आवाज़ रह जाती है फिर आप उसके अंदर ऑयल डालें। जब उसके अंदर ऑयल जाएगा खुद आवाज़ इसकी ख़त्म हो जाएगी।